तो भाई देखो काफ़ी आपको एसयूवी सेगमेंट की गाड़ी यहाँ पे मिल जाएगी। जैसे अपनी फॉर्च्यूनर खड़ी है, इनोवा क्रिस्टा खड़ी है और ये अपनी फोर्ड एंडेवर हो गई। और इसके अलावा भी काफ़ी सारा स्टॉक आपको मैं यहाँ पे भी दिखा देता हूँ। देखो इस तरफ भी है। जैसे आपको पता लकी मोटर फेमस है अपनी एसयूवी सेगमेंट के लिए। एसयूवी सेगमेंट के अंदर कोई भी गाड़ी आपको अगर रिक्वायरमेंट है सब मिल जाएगी। देखो स्कॉर्पियो खड़ी है, इसके वेलकम बैक टू द चैनल गाइस। तो जैसा आपको पता है आज की वीडियो हमारी कार के ऊपर है और हमारे साथ फिर से एक बार कवल भैया हैं। क्या ना भैया? तो कैसे हो भैया? बढ़िया। तो भैया आज हम क्या क्या देखने वाले हैं? सबसे पहले तो कार्स के अंदर कौन सा ब्रांड दिखाओगे? आज हम आपको सारी वैरायटी दिखाएंगे। अच्छा, और स्टार्टिंग कितने से हो जाएगी आज? स्टार्टिंग एक वैगनर लेके आए हैं आपके लिए। हाँ जी, जो सिर्फ 76,000 की मिलेगी आपको। अच्छा, सिर्फ 76,000 रुपए की आपको वैगनर मिल जाएगी इस वाली वीडियो के अंदर। जितना जल्दी वीडियो को देख के आप कॉल करोगे उतनी जल्दी वो आपकी हो सकती है। और भी ऑप्शन है, काफी अच्छी अच्छी कार्स इस वीडियो के अंदर आपको देखने को मिलेगी। तो क्या कुछ नया इस बार अपडेट हुआ मतलब स्टॉक के अंदर देखा जाए तो कौन कौन से मेजर ब्रांड रहेंगे हमारे पास? इस बार ही आपको वॉक्सवैगन में काफी हम दिखाएंगे। अच्छा, वॉक्सवैगन के अंदर, ठीक है। टोयोटा दिखाएंगे हाँ काफी जी। अच्छी अच्छी गाड़ियों में। आपको वर्ना में दिखाएंगे। हाँ जी, आपको और काफी ऑप्शन हाँ है। जी। होंडा में मतलब जैसे अमेज दिखाई है हाँ जी, हाँ जी, हाँ आपको, जी। ठीक है। और सबसे होंडा सिटी हाँ जी। दिखाएंगे, ठीक है। और जैसा आप लोग डिमांड करते हो कि बुलेरो दिखाओ, बोलेरो, तो आज की वीडियो के अंदर आपको बुलेरो भी दिखाई है बहुत ही अच्छे रेट के अंदर आपको। 2018 मॉडल सिर्फ। हाँ जी, सिर्फ 2018 मॉडल। वीडियो देखना पूरी, रेट आपको सब कुछ बता देंगे, क्या डिमांड है, कितनी चली हुई, सब कुछ बताया हुआ है वीडियो के अंदर। और हाँ, आप लोग काफी कमेंट आते हैं कि एवरेज भी बताया करो, तो आज हमने कोशिश करें कि मैक्सिमम कार के आपको एवरेज भी बताइए। तो बाकी जो आपके क्वेश्चन होते हैं पाजी, तो लोन वगैरह के क्वेश्चन काफी लोग पूछते हैं। वो जैसा आप लोगों को पता है, जो रेगुलर हमारे व्यूअर्स हैं और जो लकी मोटर की वीडियो देखते हैं, उन्हें पता है कि दिल्ली और दिल्ली एनसीआर के लिए लोन होता है, अदर स्टेट के लिए नहीं होता है। बिल्कुल। और सारी की सारी जो कार होगी वो मिलेगी अपने पास सर्टिफाइड। और एक और ऑप्शन, जैसे हाँ जी, आप अपनी गाड़ी लेके आते हो, हाँ जी, हाँ जी, कहते हो मैंने ये एक्सचेंज करनी है, हमारे को वो भी ऑप्शन है। हम एक्सचेंज भी कर लेते हैं, आपकी गाड़ी ले लेंगे हाँ जी, और आपको अपनी दे देंगे। 24 के हमारे पास अंदर। हर टाइम फाइनेंसर अवेलेबल होते हैं। ओके, ठीक है, ये नहीं है वो आज दिखाओगे गाड़ी, आपको कल या परसों पेमेंट हैंड टू हैंड आपको पेमेंट करेंगे और हाथों हाथ आपको दूसरी गाड़ी दे देंगे। ठीक है। और अगर कोई पाजी बेचना चाहता है गाड़ी, आप बेच भी सकते हैं। ये नहीं है कि मतलब आपने खाली हाँ जी, दो है तो लेनी भी हाँ जी, पड़ेगी। हाँ जी। आप बेच भी सकते हो गाड़ी। और उसकी पेमेंट का भी हैंड टू हैंड है। हैंड टू हैंड मतलब ये कुछ नहीं करना। कोई लटकाएगा नहीं कि भाई पेमेंट कल परसों। आपकी गाड़ी अगर इन्होंने आपका देखी, लोन क्लियर होना चाहिए, हाँ एनओसी जी। आपके पास होनी चाहिए, आपको हैंड टू हैंड पेमेंट मिलेगी। बाई चांस नहीं होता तो फिर पहले लोन क्लियर कराएंगे, बैंक की पेमेंट बैंक को देंगे, हाँ जी, हाँ जी। फिर गाड़ी आपको पेमेंट देंगे। तो पाजी इसके अंदर कुछ ऐसा भी रहेगा कि खाली दिल्ली एनसीआर की गाड़ी लोगे, ऑल ओवर इंडिया की गाड़ी ले लेते हो? अलग अलग कार के ऊपर है। कार के ऊपर डिपेंड करता है कार कैसी है कैसी नहीं है। हाँ जी, हाँ जी। कार के ऊपर डिपेंड करता है क्या है। तो मतलब आपको कार खरीदनी है या आपको अपनी कार बेचनी है, आपको अपनी कार एक्सचेंज करनी है, तो सारी फैसिलिटी यहाँ पे अवेलेबल है। तो फर्दर डिले ना करते फटाफट वीडियो को स्टार्ट करते हैं। टोयोटा का आ गया। अच्छा, सारे जहाज आ गए हैं इकट्ठे। सारे जहाज इकट्ठे एक जगह पे। आओ दिखाएं आपको। तो ये कौन से ब्रांड? अच्छा, सारे सेम ब्रांड है भाई। टोयोटा का देखो स्टॉक आप पूरा एक। कौन कौन से हैं इसके अंदर अभी पूछते हैं पाजी। सबसे पहले बात करें इसकी। ये जी है 2013 मॉडल आपकी। 2013 मॉडल इनोवा और वी मॉडल है, टॉप मॉडल है ये। हाँ जी, ठीक है, जैसे आप देख रहे हो ग्रे। हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, ठीक है। और 13 मॉडल में वी वर्जन टॉप वर्जन आता है। हाँ जी। अच्छी गाड़ी है, एयर बैग, स्टीयरिंग कंट्रोल सब कुछ आता है। ये 875 की मिलेगी आपको। 875, बिल्कुल। 875 की। और कौन से ईयर का मॉडल है? ये 2013। ओ भाई, ऐसे हमारे एवरेज पे काफ़ी ध्यान दे रहे हैं। तो कितना एवरेज दे देते हैं टोयोटा की गाड़ी? सारी गाड़ियाँ मतलब 12-13 की एवरेज देगी। 12-13 की एवरेज दे देंगी। ये कंफर्ट वाली गाड़ियाँ होती है। हाँ जी, हाँ जी। आप कंफर्ट लेना चाह रहे हो लॉन्ग रूट पे, हाँ जी। कंफर्ट वाली गाड़ी है। और इसके बाद बात करें, आती है टोयोटा फॉर्च्यूनर। ऑल टाइम फेवरेट गाड़ी। बिल्कुल, 2010 मॉडल है और 4x4 में मैनुअल है। 4x4 मैनुअल।
कलर इसका भी ग्रे है। हाँ जी, हाँ जी। ये गाड़ी आपको देंगे 9 लाख रुपीज़ की। 9 लाख रुपए के अंदर मिल जाएगी। बिल्कुल। फिर उसके बाद हम आए तो ये 2011 मॉडल है। हाँ जी, ये भी अपनी इनोवा। ये भी इनोवा, ये भी वी वर्जन है। हाँ जी, टॉप मॉडल है और 2011 है। 2011 मॉडल है। हाँ जी, ये 675 की आपको मिलेगी। 675 की। हाँ जी। और इसके बाद बात करें इसका अपडेटेड वर्जन, इसका अपडेटेड वर्जन है ये इनोवा क्रिस्टा। क्रिस्टा। ठीक है, ये 2016 मॉडल है, GX में ऑटोमेटिक है। हाँ जी, बहुत बढ़िया गाड़ी है। ये गाड़ी आपको मिलेगी कुछ 15.5 लाख रुपए के बजट में। अप्रॉक्स 15.5 लाख रुपए के अंदर आपको ये गाड़ी आप अपने घर ले जा सकते हो। और कौन से ईयर का मॉडल है? हाँ जी, कौन से ईयर का मॉडल है? ये 2016 मॉडल। 2016 मॉडल। हाँ, और इस पे बात करें पाजी ड्राइवन कितनी है, कितनी चली हुई है ये गाड़ी? 45 चली हुई है। 45,000 किलोमीटर के आसपास चली हुई है ये गाड़ी। अब पाजी इसके बाद बात करते हैं, एक और इनोवा है। इनोवा 2012 है। ये V नहीं है, ये V से एक नीचे वाला मॉडल है, GX। GX। ठीक है, ये गाड़ी आपको मिलती है जी सिर्फ 7,75,000। 775 की। हाँ जी। सिर्फ 7। हम इनोवा की बात करें तो 875, हाँ जी, ये 675, हाँ जी, और ये 775। हाँ जी। 11, 12, 13 13। तीनों ऑप्शन आपको दिखा दिए। गाड़ी बहुत बढ़िया है ये। हाँ जी, हाँ जी। ठीक है, इसके बाद हम आए तो ये 2012 मॉडल है। फिर से हमारा जहाज आ गया है। ठीक है, ये ऑटोमेटिक है और 4x2 है। 4x2 बढ़िया गाड़ी है। हाँ जी। ये गाड़ी आपको सिर्फ मिलेगी 14 लाख और 21,000। ठीक है, गाड़ी 14,21,000। 14,21,000 में आप अपने घर लेके जा सकते हो ये गाड़ी। तो पाजी बात करें हमारे पास इसके अलावा जैसे सारी SUV सेगमेंट है, कोई हैचबैक और सेडान में भी मिल जाएगी टोयोटा के अंदर ही। बिल्कुल बिल्कुल, एक सेडान आपको जैसे कल दिखाई थी वहाँ पे, हाँ जी, जगह हम जाते हैं वहाँ पे दिखाई थी आपको। एक गाड़ी उसके अलावा हो रहा है, ये देख सकते हो जैसे हमारे पास। तो भाई ये देखो, ये गाड़ी, हाँ जी, हाँ जी। ठीक है ना, ये ऑल्टिस है। अच्छा, 2010 मॉडल। करोला ऑल्टिस करोला ऑल्टिस बहुत अच्छी गाड़ी है। 365 की आपको मिल जाएगी। 365 में। बिल्कुल। और पाजी ईयर की बात करें, कौन से ईयर का मॉडल? 2010 मॉडल है। 2010 मॉडल है। पेट्रोल है। पेट्रोल के अंदर है, एलॉय व्हील्स मिलते हैं कंपनी फिटेड इसके अंदर। GL मॉडल है। ठीक है। अच्छी गाड़ी है, गाड़ी आप देख सकते हैं। एक बार मैं आपको इसका मतलब कोई डेंट नहीं है गाड़ी के ऊपर। बढ़िया बढ़िया गाड़ी। ये देखो मिल जाएगी। और एक आपको मिल जाएगी फॉर्च्यूनर। तो बाकी आपको एक वॉक अराउंड देता हूँ। सबसे पहले बात करते हैं इनोवा क्रिस्टा की। तो पाजी कौन से ईयर का मॉडल है? ये 2016 मॉडल है। 2016 मॉडल। हाँ जी, और GX है। हाँ जी, GX में ऑटोमेटिक है ये। GX के अंदर ऑटोमेटिक। और बाकी कंडीशन देखो आप, कंपनी फिटेड, भी लाए थे, हाँ जी, सारी चीज़ें आई थी। कंपनी फिटेड एलॉय व्हील्स। और बाकी गाड़ी डीजल के अंदर मिल जाएगी आपको ये। और ये देखो इनोवा क्रिस्टा की बैजिंग वगैरह प्रॉपर मिलती है सारी। और सबसे अच्छी बात कि सारी कार आपको सर्टिफाइड मिलेगी कार वाले से। और इसमें मतलब ये है कि जैसे GX मॉडल है तो इसमें भी सारे फीचर आते हैं। आपका डिफॉगर भी आ गया, पीछे वाइपर भी आ गया। हाँ जी, हाँ जी। मतलब सारे फीचर आ गए हैं आपको। बाकी आपको ऊपर से ये हाँ ऑटोमेटिक। जी, हाँ जी। तो बाकी आपको कंडीशन दिखा देता हूँ मैं एक बार अंदर से। कहता ना एकदम टॉप नॉच कंडीशन के अंदर गाड़ी मिलेगी आपको। और पाजी और ये देखो कितनी लगभग 48,000 किलोमीटर के नियर अबाउट चली हुई है ये गाड़ी। तो पाजी बात करें इसकी आस्किंग की, ये 1590 के आसपास की इसकी आस्किंग है। 15,90,000। बाकी डिस्काउंट बाकी जो भी हल्का फुल्का नेगोशिएशन आप यहाँ पे आके देख लेना, कर लेना, क्योंकि आपको सर्टिफाइड कार मिल जाएगी। और सबसे अच्छी बात है कोई भी हम एक्सीडेंटल कार यहाँ पे सेल नहीं करते हैं लकी मोटर्स के ऊपर सारे के। ना हम आपको काफ़ी ऑप्शन देंगे। हाँ जी, हाँ जी। कम रेंज में आप कहते हो ना, जैसे कम रेंज आपकी लाख रुपए बजट है तो उसमें भी हमारे पास 2-3 ऑप्शन है। अच्छा, पर वो लिमिटेड है और वो भी एक्सीडेंटल नहीं है। वो भी एक्सीडेंटल नहीं है, मतलब कोई भी लगी हुई गाड़ी नहीं बेचते हम लोग। अब जैसे पाजी बात करें इसी के, जहाज़ खड़ा हुआ है बिल्कुल। देखो। अब आपको मैं इसका पहले पूरा आपको वॉक अराउंड दे देता हूँ। ये देखो फॉर्च्यूनर मिल जाएगी आपको। पाजी कौन सा है ये, डीजल है या पेट्रोल है? डीजल ही आती है, डीजल ही आती है। अच्छा, डीजल ही अब आई है नई शेप में। नई शेप में आई है पेट्रोल। हाँ, वैसे डीजल ही आती है। ये देखो बाकी कंपनी फिटेड एलॉय मिलेंगे। पाजी कौन सी ईयर का मॉडल है ये? 2012 है और ये भी ऑटोमेटिक है। 2012 मॉडल ऑटोमेटिक। बाकी कंडीशन काफ़ी एकदम अच्छी कंडीशन में है गाड़ी 2012 के हिसाब से। बाकी हल्के फुल्के माइनर से छोटे मोटे स्क्रैच तो देखो पुरानी गाड़ी पे आप लोगों को मिलते ही हैं। बाकी डेंट कोई नहीं है गाड़ी के ऊपर। अंदर से दिखा देता हूँ एक बार क्या कंडीशन के अंदर आपको मिल रही है। देखो अंदर बेज कलर का आपको इंटीरियर मिल जाता है, बेज और ग्रे कलर का। और आप 2 एयरबैग्स मिल जाएंगे इसमें आपको फ्रंट के अंदर। और ये देखो जैसा बता दिया था ऑटोमेटिक मिलेगी आपको। मतलब साफ़ सुथरी गाड़ी है और बहुत ही अच्छी कंडीशन के अंदर आपको मिल जाएगी। ये देखो। अब भाई बात करें कितने पैसे देने पड़ेंगे इसके? ये 14,21,000 रुपये लेंगे। 14,21,000 21,000 लेने।
और अगर दिल्ली एनसीआर है तो लोन हो जाएगा। तो EMI पे भी दे दोगे, थोड़े थोड़े करके ले लोगे पैसे। बिल्कुल बिल्कुल। तो भाई देखो एक और आपको काफ़ी अच्छी सेडान सेगमेंट के अंदर गाड़ी दिखा रहा हूँ मैं। कोरोला ऑल्टिस है, बहुत अच्छी कंडीशन में है। अभी पूछेंगे क्या इसकी डिटेल है सारी, पहले बैकग्राउंड देखो इसका। कंपनी फिटेड एलॉय व्हील्स मिलेंगे इसके अंदर। गाड़ी के ऊपर कोई भी डेंट नहीं, हल्के से माइनर स्क्रैच आपको शायद एक दो देखने को लिए मिल जाएंगे, क्योंकि यार पुरानी गाड़ी में हल्के फुल्के स्क्रैच तो आपको मिलेंगे। और बाकी देखो प्रॉपर बैजिंग वगैरह सब कुछ आपको मिल रहा है इसके अंदर। तो आप इसकी डिटेल लेते हैं पाजी से। पाजी कौन से ईयर का मॉडल है ये 2013 मॉडल है, करोला ऑल्टिस है। हाँ जी, ठीक है, टोयोटा की और डीजल की कार है ये, डीजल वेरिएंट है। GL है। ठीक है, इसमें आपका एयर बैग आ जाते हैं, आप जैसे देख रहे हो। टच हाँ जी, हाँ स्क्रीन जी। सिस्टम आ जाता है इसमें, टच स्क्रीन स्टीरियो सिस्टम मिल जाएगा और आपको यहाँ पे क्लाइमेट कंट्रोल हाँ जी AC हाँ आ जी, गया, और यहाँ पे स्टीयरिंग कंट्रोल्स मिल जाते हैं आपको। क्लाइमेट कंट्रोल AC आ गया आपका उधर। हाँ जी, ठीक है, मतलब सब कुछ आ गया। और ये सिर्फ 6.5 लाख रुपए की आपको मिलेगी, सिर्फ 6.5 लाख रुपए आस्किंग कर रहे हैं और इसकी। नई 22 लाख रुपए की गाड़ी है ये। मतलब पूरी एकदम आपको लग्जरी सेगमेंट के अंदर ये वाली गाड़ी मिलती है, कंफर्ट लाइन बिल्कुल। और टोयोटा का तो आपको पता ही है, हाँ जी, मतलब बेस्ट इन क्लास रहता है हमेशा, बिल्कुल एवरेज अच्छी एवरेज। और मेंटेनेंस बिल्कुल है ही नहीं। और बाकी देखो ये वाला कलर भी काफ़ी रेयर रहता है, ये वाला कलर जो अपना गोल्डन है, ये शैम्पियन गोल्ड, शैम्पियन गोल्ड कलर के अंदर है। और बाकी देख रहे हो आपको मतलब प्रॉपर कहीं से भी कोई बम्पर भी एकदम पेंटेड नहीं, एकदम ओरिजिनल बम्पर है ये देखो। तो भाई ये देखो अब नेक्स्ट जो कार मैं आपको दिखाने वाला हूँ, काफ़ी डिमांडेड कार है ये, Hyundai की i20 स्पोर्ट्स मॉडल है ये। भाजी कौन सा वेरिएंट है ये, पेट्रोल डीजल? ये डीजल है और स्पोर्ट्स है। ये हाँ आप जी। देख रहे हो, ये हाँ जी, मतलब मैं लॉक कर रहा हूँ तो ये फोल्ड हो जाता है, हाँ जी। और अनलॉक करता हूँ तो खुल जाता है। ठीक है, ये स्पोर्ट्स में ही फीचर आता है। और बाकी देखो कंडीशन एकदम टॉप नॉच कंडीशन है, बिल्कुल ब्रांड न्यू कंडीशन के अंदर ये कार। तो भाजी बात करें तो कौन से ईयर का मॉडल है ये 2014 मॉडल, और कितनी आस्किंग कर रहे हैं इसकी? ये 485। 485 की। और नियर अबाउट कितनी चली होगी ये? ये चली होगी 40-45 के राउंड चली होगी कुछ। और भाजी एक बार इसकी भी जरा आप मेरे को एवरेज बता दो, क्योंकि ये जी 16-17 की एवरेज आराम से दे देती है, 16-17 की, आराम से देती है। और वही हाईवे पे थोड़ी और बढ़ जाती है एक दो। बिल्कुल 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 बिल्कुल। और कितनी आपने आस्किंग बताई इसकी? 485। 485, हाँ जी। 4,50,000। अभी जैसे हर बारी कंप्लेन होती है, इस बारी हम वीडियो में क्या करेंगे, जिस गाड़ी के बारे में दिखा रहे होंगे उसकी नाम, उसका मॉडल 2014 है जैसे, और उसका प्राइस, ये तीनों चीज़ें जब तक गाड़ी दिख रही है हाँ जी, हाँ जी, तब तक शो होता रहेगा, ताकि प्रॉपर नॉलेज मिल जाए और कोई कन्फ्यूजन क्रिएट ना हो। बिल्कुल जी बिल्कुल। तो जो मैं नेक्स्ट दिखाने जा रहा हूँ, जैसे अभी मैंने i20 दिखाई थी आपको, अब आपको मैं यहाँ पे स्विफ्ट दिखा रहा हूँ। तो भाई बात करें कौन से ईयर का मॉडल है, और ये 2016 है, VDI है, डीजल में, हाँ जी हाँ जी, 30,000 चली हुई है। ठीक है ना। और बात करें भाजी आस्किंग, क्योंकि गाड़ी काफ़ी अच्छी कंडीशन में, 550 के राउंड मांगते हैं, और 540 के राउंड कहीं मिल जाती है। आप ये चाबी देखो, नए मॉडल वाली चाबी है, हाँ जी हाँ जी। ये देख सकते हो, बिल्कुल ब्रांड न्यू है गाड़ी, और गाड़ी की कंडीशन भी काफ़ी अच्छी है, मतलब बिल्कुल एज न्यू, लाइक एज न्यू है। हाँ जी हाँ जी। और बाकी देख रहे हो गाड़ी आपको बिल्कुल मतलब बहुत ही बढ़िया गाड़ी, बहुत ही अच्छी कंडीशन में है। देखो बाकी पीछे से देखो VDI मॉडल है ये। तो पाजी बात करें इसकी एवरेज भी सेम है अपनी i20 है उससे, i20 जितनी है इसकी भी i20 जितनी आपको एवरेज मिल जाएगी। और बाकी देखो पूरा आपको मैंने इसका वॉकराउंड दे दिया है। तो भाई देखो एक और आपको मैं यहाँ पे सीडेन गाड़ी दिखा रहा हूँ, होंडा अमेज है, टॉप मॉडल है, डीजल में है, 2014 मॉडल है। तो इतनी डिटेल मैंने आपको बता दी, बाकी वॉकराउंड दे देता हूँ, फिर बाकी और डिटेल पाजी से लेंगे इसकी, क्योंकि सबसे मेन डिटेल तो पाजी देने वाले। तो पाजी आप बता दो इसकी आस्किंग। ये जी 4.25 लाख रुपए की गाड़ी देंगे आपको। 4.25 लाख, 4,25,000। जैसे देख रहे हो VX मॉडल है, टॉप मॉडल है, जिसमें हाँ जी सब कुछ आ जाता है आपका, अलॉय व्हील वगैरह, हाँ जी, सारी चीजें आती हैं। और कलर भी काफ़ी अच्छा है। और बाकी देखो कंडीशन अंदर से दिखा देता हूँ। बैग, टच स्क्रीन वो, हाँ जी, स्टीरियो सिस्टम, स्टीयरिंग पे कंट्रोल, सब सारी चीजें। हाँ जी। और सिर्फ 4.25 लाख रुपए इसकी आस्किंग कर रहे हैं। और आप एवरेज पूछते हो, इसकी एवरेज भी अच्छी है। हाँ जी हाँ जी। 16, 17, 18 की कम से कम एवरेज है। और बाकी देखो बाकी गाड़ी का कलर भी बहुत बढ़िया है। जैसे ये देखने में थोड़ी हाँ जी। छोटी लग रही है, बट डिक्की आप देखोगे अच्छी हाँ। स्पेशियस डिक्की है, मतलब 4-5 बैग आपके आराम से आ जाते हैं। और मैं भी आ जाऊँगा।
आज इसमें थोड़ा सा फंस क्या हुआ है आपको, क्योंकि आदत हो गई है ना सुबह में बैठने की। नहीं तो बाकी देखो यार, गाड़ी की कंडीशन बहुत बढ़िया है, और उसके अलावा बाकी टायर्स वगैरह भी इसके एकदम आपको प्रॉपर बढ़िया कंडीशन में मिलेंगे। तो भाई देखो, अभी जो नेक्स्ट मैं आपको कार दिखाने वाला हूँ, काफ़ी डिमांड रहती है इस कार की भी। ये Hyundai की वर्ना है। बाकी इसकी डिटेल लेते हैं पाजी से। पाजी, तो इसकी डिटेल। ये 2013 मॉडल है जी। हाँ जी। और वरना फ्लोडिक है, SX ऑप्शनल है, पुश बटन स्टार्ट वाली, और ठीक है, कंपनी ये- फिटेड एलॉयस वगैरह देखो जैसे इसके अंदर। ये 5.25 लाख रुपए की आपको मिल जाती है डीजल में। डीजल में 5.25 लाख। हमारे पास व्हाइट कलर की चाबी स्टार्ट में टॉप मॉडल में भी है, हाँ जी, हाँ जी। और सेम चाबी स्टार्ट आपकी सिल्वर कलर में भी है, उसकी भी सेम डिमांड है 5.25 के आसपास। हाँ जी, हाँ जी। ये पुश बटन है, और एक मेरे पास 2012 में भी व्हाइट कलर की है। मतलब वर्ना में काफ़ी सारे वरना वेरिएंट्स। में 5 गाड़ियाँ हैं मेरे पास टोटल, ठीक है। अभी ये दिखाई है जैसे कस्टमर की गाड़ियाँ हैं, तो कस्टमर की गाड़ियाँ ऑलमोस्ट हम यही दिखाते हैं, हाँ जी, हाँ जी। ठीक है। हमारी जो गाड़ियाँ हैं वो हमारे नियर बाय पार्क है, हाँ जी, हाँ वहाँ जी, वहाँ दिखाते हैं। ठीक है तो ना? ये देखो, बाकी इसके अंदर से कंडीशन एक बार मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखो, कंडीशन एकदम टॉप नॉच कंडीशन के अंदर ये वाली कार भी आपको मिल रही है। स्टीयरिंग कंट्रोल्स और एयरबैग्स वगैरह सब कुछ आपको मिल जाता है इसमें। पिलर्स पे भी एयरबैग्स हैं, और मतलब बहुत ही अच्छी कार है। अगर किसी का मन है लेने का, तो मैं रिकमेंड करूँगा कि अगर वर्ना लेने की सोच रहे हो तो ये वाली गाड़ी बिल्कुल परफेक्ट है आपके लिए। एलॉय व्हील्स वगैरह और टायर्स वगैरह देखो, सब कुछ एकदम बढ़िया कंडीशन में मिल रहे हैं आपको। तो अब देखो भाई, जो नेक्स्ट आपको मैं एक और MUV सेगमेंट के अंदर गाड़ी दिखा रहा हूँ। डस्टर है, और 2 मॉडल है हमारे पास डस्टर के। तो भाई सबसे पहले बात करें वाइट वाले से, ये जो क्रीम कलर का है। ये 12 है जी। 2012 मॉडल। हाँ जी, ये 13 है सिल्वर वाली। ये 13 मॉडल है। तो सबसे पहले बात करते हैं इससे। हाँ जी। तो क्या आस्किंग कर रहे हैं और कितना मतलब ड्राइवर है ये जी 50-55 के आसपास ड्रिवन है। हाँ जी, हाँ और जी। ये 45 के, ये 45, ठीक है। और इसकी दोनों asking? RXL है, हाँ जी, हाँ जी। ठीक है। ये 425 के आसपास मिलेगी, 425, 4.25 लाख रुपए की। और ये 475 की मिलेगी आपको। ये 4,75,000 रुपये में मिल जाएगी। बाकी कंडीशन गाड़ी की एकदम टॉप नॉच कंडीशन में है दोनों कार। एक हमारे पास 2014 मॉडल में हाँ जी, एडवेंचर मॉडल है, टॉप मॉडल में, टॉप मॉडल में वो भी मिल जाएगी। वो 5.5 लाख रुपए वो 5.5 लाख। मतलब जैसे वर्ना के अंदर आपको काफ़ी सारे ऑप्शंस मिल जाएंगे, उसी तरीके से इसके अंदर भी आपको काफ़ी सारे ऑप्शन मिल जाएंगे। बाकी मैं आपको एक बार पूरा वॉक अराउंड दे देता हूँ, ठीक है। ये देखो, बाकी आपको इसकी कंडीशन भी एक बार दिखा देता हूँ मैं अंदर से। ये देखो, इसकी कितनी आस्किंग कर रहे हैं? ये 475 की, 4.75, और वाइट वाली 2012 है वो 4.25 की। ये 4.25 की। ये देखो, दोनों RXL है, दोनों डीजल है, दोनों बढ़िया गाड़ी हैं। हाँ जी। एवरेज जो आप पूछते हो ये हाँ जी, हाँ जी। 18-19-20 की एवरेज आराम से देगी हाईवे पे। वही 18 से 20 के बीच में एवरेज दे देगी, कैसे आप चला रहे हो उस हिसाब से। बिल्कुल बिल्कुल, चलाने के ऊपर आपके बहुत डिपेंड करता है। हाँ जी। तो भाई देखो, अब एक और आपको बहुत बेहतरीन कार दिखाने जा रहा हूँ। CR-V अभी तक हमने आपको वाइट कलर में दिखाई थी और ब्लैक कलर में दिखाई थी। आपको पहली बार बढ़िया एकदम चेरी कलर में दिखा रहा हूँ। और ये न्यू शेप है, वो ओल्ड शेप दिखाई थी 2008-2010। हाँ जी, हाँ जी। ये 2013 है, और न्यू शेप में। टायर की कंडीशन आप देख सकते हो। और एलॉय देखो कितने बढ़िया इसके अंदर एलॉय व्हील्स आपको मिलते हैं, और टायर्स की कंडीशन भी एकदम आपको टॉप नॉच कंडीशन मिलती है। ठीक है, 2013 मॉडल है, हाँ जी। मैनुअल है, बहुत प्यारी गाड़ी है, ठीक है। और ये गाड़ी आपको सिर्फ हम दे देंगे 9,11,000 रुपए की। सिर्फ 9,11,000 रुपये के अंदर मिल 36 लाख जाएगी। रुपए की, 37 लाख रुपए की नई गाड़ी है, शोरूम प्राइस इसका। बिल्कुल। और हम सिर्फ 9,11,000 रुपए की 2013 मॉडल दे देंगे। 2013 मॉडल। मार्केट में देखोगे हाँ जी, हाँ जी। 13-14 लाख रुपए मांग रहे हैं, और हमारी पार्टी दे रही है इतने की, तो हाँ जी, हम हाँ जी। आपको अवेलेबल करा रहे हैं, मतलब दे रहे हैं आपको। और बाकी गाड़ी की बहुत ही प्यारी बहुत कंडीशन में बढ़िया है। गाड़ी है, कलर भी अच्छा है ये। हाँ जी, हाँ जी। चलता है। मतलब बहुत ही रेयर कलर, कई लोगों पे बहुत ही कम मिलता है ये वाला कलर। वाइट ब्लैक तो मैक्सिमम। में आती है गाड़ी सिर्फ। अच्छा, ये सिर्फ पेट्रोल वेरिएंट के अंदर आती है। हाँ जी, डीजल में आप लॉन्च हुई है हाँ जी, हाँ जी। 2019 में, वैसे पेट्रोल ही आती है। पेट्रोल ही आती है। हाँ जी। और सिर्फ आप 9,11,000 मांग रहे हैं इसके लिए। और नंबर भी आप देखो 5656 है। हाँ, 56 नंबर मिल जाएगा। हाँ जी, यूपी 14 का, हाँ जी। गाजियाबाद का नंबर है ये।